नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश मिश्रा अपने YouTube चैनल फाइंड हाउस पर आपका स्वागत करता हूं। और आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप मेरा चैनल देख रहे हैं, मेरे सारे वीडियोस देख रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। किया है, बाइक लॉन्च किया है, महिंद्रा की सेंचुरियो बाइक की बात करेंगे हम। तो इसके यूज़र से, इसके मालिक से, जो इसके ऑनर हैं उनसे बात करेंगे, उनकी ओपिनियन लेंगे, उनकी राय लेंगे। ये बाइक आप लोगों में से किसी को लेनी चाहिए, नहीं लेनी चाहिए, और सारी जानकारी देंगे। मैं इसके स्पेसिफिकेशन भी बताऊंगा आप लोगों को और सारी डिटेल दूंगा इसकी जानकारी। सीधे चलते हैं, इसके जो ऑनर हैं देवेंद्र सिंह जी, उन्होंने अभी 2 साल पहले ये बाइक ली है और काफ़ी चलाने के बाद, यूज़ करने के बाद उनकी राय लेते हैं, उनसे जानकारी लेते हैं, पूछते हैं। आइए आइए देवेंद्र सिंह जी, चलिए। दोस्तों, ये है महिंद्रा की सेंचुरियो डिस्क ब्रेक बाइक है। और ये देखिए, महिंद्रा की सेंचुरियो डिस्क ब्रेक बाइक। और इस बाइक के जो ऑनर हैं, यूज़र हैं, उनसे बात करते हैं, पूछते हैं कि इसका रिव्यू कैसा है। देवेंद्र जी, हाँ जी, बताइए, ये कितने साल पुरानी बाइक है? 2 साल पुरानी। 2 साल पुरानी बाइक है और ये 8,414 किलोमीटर चल चुकी है। क्या प्रॉब्लम क्या आ रही है इस बाइक में? प्रॉब्लम तो कोई नहीं आ रही है, सही चल रही है अभी। सही चल रही है। बताते हैं कि इतनी सक्सेस नहीं है ये महिंद्रा की बाइक। सक्सेस तो है, खाली एवरेज थोड़ी कम दे रही है। एवरेज कितने की एवरेज दे रही है? 50 की दे रही है। 50। और इसका कितने सीसी का इंजन है? 108। 108 सीसी का है। हाँ, अच्छा, तो एक एवरेज कम है। और पिकअप कैसा है इसका? पिकअप तो जबरदस्त है। जबरदस्त है। हाँ। बढ़िया। 3 आदमी बिठा के चला सकते हैं। 3 या 4 भी बैठ जाएंगे। और किस तरह की प्रॉब्लम आती है इसमें? और तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो सब कुछ नया फंक्शन इसमें, नया फंक्शन अलार्म का जैसे है। बाकी बाइकों से अलग हो कुछ? और कोई नहीं। BS4 है क्या ये? नहीं नहीं, ये BS4 नहीं, BS3 है। इस बाकी फीचर सेम है इसमें, ऐसा कुछ अलग से नहीं है। और ये डिजिटल है क्या? नहीं है, डिजिटल नहीं है। डिस्क ब्रेक है इसमें। इसमें डिस्क ब्रेक है और ट्यूबलेस टायर है दोनों। ट्यूबलेस टायर हैं दोनों। चलिए, ट्यूबलेस टायर। बहुत घिस दिया आपने 2 साल में। 2 साल में बाइक खूब चलाया है। महिंद्रा सेंचुरियो का जो दूसरा कलर है वो अभी दिखा रहा हूँ मैं। ये देखिए, इसका दूसरा कलर ये अपने पास अवेलेबल है। महिंद्रा का दूसरा कलर भी है। सेम कंडीशन है बाइक की, दोनों की। और डेट ऑफ ईयर जो परचेज का है इनका सेम है। और ये जो है, ये चल चुकी है 21,634 किलोमीटर। तो चलिए, मैं इसकी जल्दी से स्पेक्स बताता हूँ दोस्तों। इसका जो प्राइस है वो 44,780 रुपये का है, जो कि एक्स शोरूम प्राइस है। ऑन रोड ये 55,500 की पड़ेगी। इसकी टॉप स्पीड है 92 किलोमीटर पर आवर है। 92 की स्पीड है पर आवर। माइलेज जो इसका है 60 किलोमीटर पर लीटर है, जो कि अभी यूज़र ने बताया कि 50 का दे रही है एवरेज। और जो इसके कलर्स हैं, ब्लैक, सिल्वर, रेड में आ रही है बाइक। और ड्रम ब्रेक अलॉय व्हील है और डिस्क ब्रेक अलॉय व्हील भी है, अवेलेबल है जो कि। तो ये हैं इसके स्पेक्स हैं। बाकी के स्पेक्स तो आपको पता ही है, जो नॉर्मल होते हैं सब में फीचर्स वही हैं। आज की डेट में ये जो है BS4 में आ चुकी है बाइक शोरूम में। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। थैंक यू। और ऐसे ही मेरा चैनल देखते रहिए, राजेश मिश्रा फाइन डोज। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। जो भी जानकारी आपको चाहिए हो आप कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। प्लीज़ शेयर कीजिए इस वीडियो को। धन्यवाद।